सदुपयोग करके आपके लिए क्वालिटी पपेट, स्टिक पपेट बनाए हैं, जो कि स्कूल खुलने पर आप उन्हें देखकर बहुत खुश होंगे, उनसे बहुत कुछ सीखेंगे। वो जानवर जो कि ज़मीन पर रहते हैं उन्हें हम थलचर कहते हैं, जैसे कुत्ता, बिल्ली, चूहा, शेर, चीता, जिराफ, हाथी आदि। वे जानवर जो आसमान में उड़ते हैं उन्हें हम नवचर कहते हैं, जैसे कबूतर, मुर्गी, कौआ, तोता, मोर आदि। वे जानवर जो जल में रहते हैं उन्हें हम जलचर कहते हैं, जैसे मछली, समुद्री घोड़ा, ऑक्टोपस, सितारा मछली, वेल आदि। वे जानवर जो जल और थल दोनों में रहते हैं उन्हें उभयचर कहते हैं, जैसे सांप, मेंढक, बतख, मगरमच्छ, कछुआ आदि।